हाँ टेस्ट अच्छा है। चलिए उठा उठा जल्दी उठा, गल जाएगा। आज आइसक्रीम खाना अच्छा टेस्ट है ना। आइसक्रीम तो अब हम खाते हैं। कौन खुशी में खा रहा है हम लोग? हम लोग कौन खुशी में खा, हम लोग का यूट्यूब ब्लॉक कर दिया गया इसीलिए, रिमूव कर दिया गया इसीलिए हम लोग खा रहे हैं आज। हम लोग फॉर्म सबमिट कर दिए, रिमूव किया था A1 गॉड फार्म को। प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा दूसरे यूट्यूब में, वीडियो अपलोड किए फिर से अपलोड करेंगे दूसरे A1 गॉड फार्म को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसीलिए खुशी से हम लोग खा रहे हैं आइसक्रीम।